अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपका दोस्त इंजीनियर ज़ीशान और आप मेरा चैनल यूट्यूब पर देख रहे हैं हाउस कंस्ट्रक्शन पाकिस्तान। आज आपके साथ एक कनाल घर की तमीर के ऊपर कितना खर्चा आता है और एक कनाल घर अगर आप ग्रे स्ट्रक्चर तमीर करते हैं 1 जून 2025 को तो आपके घर के ऊपर कितना खर्चा आता है। ये जो मेरे क्लाइंट है ये मिस्टर फैसल महमूद साहब है। तो इनका एलडीए के साथ ईएमई सोसाइटी के साथ इनका एक कनाल का प्रोजेक्ट है। तो उन्होंने मुझे कमिट किया था कि मेरे घर के ऊपर एक डबल स्टोरी घर के ग्रे स्ट्रक्चर के ऊपर एक वीडियो बनाया न्यू मार्केट रेट के साथ। और इस तरीके के साथ जो प्लॉट का साइज़ है वो 45 फीट इसका फ्रंट है, 90 फीट इसकी लंबाई है, 4050 इसका प्लॉट का जो कवर्ड एरिया है। इसके साथ जो हम ग्राउंड फ्लोर, फर्स्ट फ्लोर, ममटी को कंस्ट्रक्ट करते हैं वो 4300 स्क्वायर फीट एरिया होता है। इस तरीके के साथ कुछ सोसाइटी के बायलास होते हैं और कुछ सोसाइटी के अंदर आप अपने घर का जो लॉन एरिया है वो बड़ा कर सकते हैं। अभी इस तरीके के साथ जो इन्होंने अपना लॉन का एरिया ज़्यादा रखा है और बिल्डिंग का इन्होंने कम रखा है, और जो बिल्डिंग का कवर्ड एरिया होता है जिसके ऊपर बिल्डिंग की दीवारें और छत आनी होती है उसका एस्टिमेट किया है, जिसके ऊपर स्लैब है वो 4300 स्क्वायर फीट एरिया है। इस तरीके के साथ जो एक कनाल घर का कवर्ड एरिया होता है वो 55 से 5600 होता है। इस तरीके के साथ एक कनाल घर का डिपेंड होता है कि वो कितना एरिया कंस्ट्रक्ट करते हैं। तो आज की वीडियो के अंदर 1 जून 2025 को बजट आने वाला है और आप कम रेट के ऊपर और कम समझे बजट के अंदर अपने घर की तमीर को कैसे कर सकते हैं। आज की वीडियो के अंदर मैं आपको गाइड करूंगा कि अगर आपके पास एक कनाल घर की तमीर करते हैं तो आपका जो कवर्ड एरिया है वो 4500 तक है, तो समझिए कि 94 लाख और 79 हज़ार रुपया होगा। तो आप अपने घर का जो ग्रे स्ट्रक्चर है ए प्लस मटेरियल के साथ कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं। तो इसके ऊपर आने वाला मटेरियल की लागत भी शेयर करेंगे कि मटेरियल आपके पास सीमेंट कितना बैग लगेगा, सरिया कितना टन लगेगा, बजरी कितने क्यूबिक फीट लगेगी, और इस तरीके के साथ आपके पास बुनियादों के ग्राउंड फ्लोर के ऊपर, फर्स्ट फ्लोर के ऊपर, पैरापेट ममटी के ऊपर, बाउंड्री वाल के ऊपर आपकी ईंट कितनी लगेगी। इस तरीके के साथ आपका खर्चा भी 2025 के अंदर 1 जून 2025 को ये आपके साथ न्यू मटेरियल रेट के साथ ये वीडियो बना रहा हूँ। जिन हजरात का बजट कम है, वो परेशान है, वो इस वीडियो को देख के अपने घर की कंस्ट्रक्शन कर सकते हैं। और जब भी आप घर की खुद कंस्ट्रक्शन करते हैं तो समझिए कि आप 94 से 95 लाख के अंदर अपना घर का जो एक कनाल घर का कवर्ड एरिया होता है 4300 तो से लेके 4500 कवर्ड एरिया वो आप खुद तमीर कर सकते हैं। अगर किसी थर्ड पार्टी से, किसी इंजीनियर से, किसी कॉन्ट्रैक्टर से उसकी 10% परसेंटेज के ऊपर आप करते हैं तो 9,50,000 रुपया आप थर्ड पार्टी को देंगे। तो इस तरीके के साथ 1,04,26,900 के अंदर आप अपने घर का ग्रे स्ट्रक्चर तमीर कर सकते हैं 4500 कवर्ड एरिया। इस तरीके के साथ आज की वीडियो के अंदर आपको डिटेल के साथ बताते हैं कि सबसे पहले आप अपनी घर की कंस्ट्रक्शन कास्ट को कैसे कम कर सकते हैं, और जो कंस्ट्रक्शन का लागत को आप कम करने के जो टिप्स होते हैं वो आज आपकी वीडियो के अंदर शेयर करेंगे। सबसे पहले घर का जो नक्शा है वो ड्राइंग आप डबल स्टोरी घर का तमीर करते हैं तो इसके ऊपर आपका तकरीबन 1 लाख से लेके 1,20,000 रुपये खर्चा आएगा। आर्किटेक्चर प्लान और स्ट्रक्चर ड्राइंग के अंदर आपको ये पता चल जाता है आपके घर के अंदर स्टील कितना लगता है, और आपकी बुनियादों घर की जो आर्किटेक्चर प्लान है इसके आपको नंबर ऑफ़ रूम्स कितने चाहिए, किचन किस जगह के ऊपर चाहिए और स्टेयर की डायरेक्शन किधर चाहिए, सारी की सारी आपकी प्लानिंग हो जाती है। उसके बाद इसके ऊपर आने वाली लागत आप इजीली मालूम कर सकते हैं। इस तरीके के साथ आप बुनियादों की खुदाई जो 3 फीट गहरी करते हैं उसके ऊपर आपका तकरीबन जो बुनियादों की 3 फीट चौड़ाई करते हैं, 3 फीट आप उसकी गहराई करते हैं, और इस तरीके के साथ लंबाई दरब चौड़ाई दरब ऊंचाई, और ऊंचाई का भी आप खास ख्याल रखना है, लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई। उसके अंदर 3 पमैशी आ जाती है। इस तरीके के साथ आपके पास 4,000 से लेके 4200 क्यूबिक फीट पमैश होगी। 15 रुपये 1 क्यूबिक फीट का जो रेट है इस तरीके को मल्टीप्लाई करेंगे तो तकरीबन 40,000 रुपया एक कनाल घर की जो फाउंडेशन खुदाई करेंगे उसकी लागत आएगी। इस तरीके के साथ जो 4300 कवर्ड एरिया की पमैश के मुताबिक कितना मटेरियल लगेगा वो आज आपके साथ वीडियो के अंदर डिस्कस कर रहे हैं। और टर्माइट स्प्रे की आपकी 10 बोतल इस्तेमाल होगी। एक बोतल की जो रेट है वो 4,000 है, 4,000 को मल्टीप्लाई 10 करते हैं तो 40,000 रुपये आपके पास दीमक स्प्रे का होना चाहिए। ये अली अकबर ग्रुप की कर सकते हैं। इसका जो फार्मूला आता है फिप्रोनिल 2.5 इसके अंदर फार्मूला होता है इसकी फार्मूलेशन।
तो इस तरीके के साथ आपने जब भी घर की बुनियाद और फर्शों को कंक्रीट करने से पहले इसके ऊपर दीमक कंट्रोल स्प्रे लाजमी कराना है, जिससे आपकी दीमक आने का जो खदशा होता है उसका खात्मा हो जाता है। इस तरीके के साथ रोड़ी बज्जर पत्थर जो आप इस्तेमाल करते हैं मोटा सब बेस का, वो 1200 क्यूबिक फीट आप इस्तेमाल करते हैं। जो हम रोड के अंदर इस्तेमाल करते हैं वो वाटर प्रूफ होता है, उससे नमी ऊपर नहीं आती और इससे आपके जो फ़र्श और बुनियादें होती है वो कम मजबूत होती है। इसी तरीके के साथ 1200 क्यूबिक फीट आपके पास मकदार लगेगी। 120 रुपये आपका पास रेट है और इसको मल्टीप्लाई करते हैं 120 को 1200 के साथ, 1,40,000 रुपये का आपका सब बेस का मटेरियल जो मोटा पत्थर होगा वो आपका इस्तेमाल होगा। रेत रावी चुनाई के लिए आप इस्तेमाल करेंगे, 4000 क्यूबिक फीट आपकी रेत रावी के ऊपर खर्चा आएगा और इस तरीके के साथ 400 क्यूबिक फीट आपके पास क्वांटिटी है। और इसके अंदर आपके पास ब्रिक वर्क की चुनाई लेंटर की के अंदर यूज़ होगी, फर्शों के अंदर इस्तेमाल होगी। इसको मल्टीप्लाई 45 करते हैं, 1 क्यूबिक फीट का जो रेट है रावी का वो 45 रुपये है और उसको मल्टीप्लाई 4000 करते हैं तो 1,80,000 रुपये आपके पास रेत रावी का मौजूद होना चाहिए। नेक्स्ट जो आ जाएगा रेत चुनाई प्लस्तर, जो आप प्लस्तर के अंदर इस्तेमाल करते हैं। 1000 क्यूबिक फीट आपकी रेत इस्तेमाल होगी। 1 क्यूबिक फीट का जो रेट है वो 75 रुपये है। 75 को मल्टीप्लाई 1000 करते हैं तो 75,000 रुपये आपके पास रेत का मौजूद होना चाहिए। जब भी रेत को अपने प्लस्तर के अंदर इस्तेमाल करना है जनाब को उसको अपने अच्छे तरीके के साथ छानना है। छानने से क्या होता है, मिक्सिंग अच्छी हो जाती है और उसके अंदर से जो ज़रे होते हैं, मिट्टी होती है, वो निकल जाती है। और इस तरीके के साथ जो 4300 कवर्ड एरिया के अंदर आप ब्रिक आपकी कितनी लगेगी, वो आपकी जो टोटल ऑफ ईंट होगी वो 1,05,000 से लेके 10,000 लगेगी। एक अच्छी ईंट का मेयारी ईंट है 15 से 16 रुपये चल रहा है। इसको मल्टीप्लाई करते हैं 15,75,000 रुपये आपके पास ईंट का मौजूद होना चाहिए। नेक्स्ट जो आ जाएगा प्लॉट बराई गस्सू है। प्लॉट बराई गस्सू के ऊपर भी पर जॉब है कि आपका 3 फीट गहरा प्लॉट है या 2 फीट गहरा प्लॉट है। इसकी एवरेज के अंदर लिखते हैं तकरीबन 2 से 2.25 लाख रुपए आपका दरियाई गस्सू के ऊपर खर्चा आता है। आपने मिट्टी नहीं डलवानी, आपने दरियाई गस्सू डलवाना है। और इस तरीके के साथ आपके पास सेकंड जो आ जाएगा बजरी सरगोदा प्लांट, आपके 3200 से लेके 3500 क्यूबिक फीट बजरी लगेगी। 1 क्यूबिक फीट का जो रेट है वो 180 रुपये है। इसको 180 को 3200 के साथ मल्टीप्लाई करते हैं 5,76,000 रुपया का ऊपर आपका बजरी के ऊपर खर्चा आएगा। नेक्स्ट जो आ जाएगा सीमेंट के बैग। सीमेंट आप डीजी भी लगा सकते हैं, मैपल लीफ लगा सकते हैं। इसका जो ग्रेड होता है 53 होता है। 1200 बैग है आपके इस्तेमाल होंगे 4300 स्क्वायर फीट एरिया के तौर पे। एक बैग का जो रेट है वो 1470 रुपये है। 1470 को 1200 के साथ मल्टीप्लाई करते हैं तो आपके पास 17,64,000 रुपये सीमेंट के ऊपर खर्चा आएगा। नेक्स्ट जो आ जाएगा आपके पास डीपीसी ममरीन शीट 5 रोल इस्तेमाल होंगे। डीपीसी का एक रोल जो रोल आता है वो 10,000 रुपये का है। इसको मल्टीप्लाई करते हैं 50,000 रुपये का आपके पास ममरीन के ऊपर खर्चा आएगा। डीपीसी की जो थिकनेस होती है वो आपने 3 इंच रखनी है। इसके ऊपर आपने डीपीसी डालनी है। डीपीसी डालने से ममरीन के ऊपर डीपीसी के ऊपर ममरीन लगाने से क्या होता है कि जो नीचे से नमी होती है ऊपर नहीं आती और आपका सुपर स्ट्रक्चर महफूज रहता है और प्लस्तर के अंदर ड्यूरेबल हो जाता है और जिससे आपका पेंट ख़राब नहीं होता, डैम्पनेस के इशू नहीं आते। इस तरीके के साथ सरिया मुगल्स आप करते हैं वो आपका एज़ पर ड्राइंग के मुताबिक जो एस्टिमेटेड हुआ है वो 6500 से लेके 7,000 kg सरिया लगेगा। 1 टन के अंदर आपका 1000 kg होता है। इस तरीके के साथ आपका 6.5 टन सरिया इस्तेमाल होगा। 4300 कवर्ड एरिया के तौर पे एक जो केजी का जो रेट है वो 240 रुपये है। इसको मल्टीप्लाई करते हैं 240 को 6500 kg के साथ तो आपके पास 15,60,000 रुपया सरिया के ऊपर खर्चा आएगा। जब भी आपने सरिया लगाना है G60 का लगाना है, ग्रेड 60 का लगाना है, इससे 40 का आपने सरिया इस्तेमाल नहीं करना। इस तरीके के साथ चुगाड़ सेफ्टी गिल मेन गेट 16 गेज के अंदर बनाते हैं तो उसके ऊपर आपका 5 लाख रुपए खर्चा आएगा। बिजली के पाइप, छत, दीवारें, फर्शों, सोलर के इस्तेमाल करते हैं तो उसके ऊपर आपका तकरीबन 1,60,000 रुपये खर्चा आएगा। ये डिपेंड होता है पॉपुलर के करते हैं, ड्यूरा के करते हैं, तुर्क प्लास के करते हैं या GM के करते हैं। नेक्स्ट बता दीजिएगा सेंट्री प्लम्बिंग के पाइप, वो भी पॉपुलर के करते हैं तो उसके ऊपर आपका तकरीबन UPVC और PPRC के पाइप के ऊपर आपका 3.5 लाख रुपये खर्चा आएगा। इस तरीके के साथ पंप का बोर्ड आप करवाते हैं तो अगर आप बैरियर टाउन के अंदर करते हैं तो या DHA के अंदर तो आर्दी पंप आपको कनेक्शन मिलता है, वो उसके ऊपर अगर आप 100 से 120 फीट पानी करते हैं तो पंजाब का पंप लगाते हैं तो या तो उसके ऊपर आपके पास 30 से 40,000 रुपये खर्चा आता है। अगर सबमर्सिबल पंप लगाते हैं तो उसके लिए आपके पास 1 लाख से 1,20,000 रुपये खर्चा आएगा। नेक्स्ट जो आएगा साइड चौकीदार। 3 मंथ से लेकर 4 मंथ के लिए अगर आप साइड चौकीदार को रखते हैं, साइड चौकीदार आपकी घर की कंस्ट्रक्शन के अंदर
आपके बजट के अंदर, आपकी जो सेविंग के अंदर बहुत ख़ास रोल रखता है। इससे आपकी सेविंग भी हो जाती है, आपकी घर की क्वालिटी भी इम्प्रूव हो जाती है। घर की जो जितनी भी कंस्ट्रक्शन होती है इसको पानी लगाना चौकीदार के ज़िम्मे होता है। इसको 7 डे तक पानी लगाना चौकीदार के ज़िम्मे होता है। जब भी बिल्डिंग की कंस्ट्रक्शन होती है, ब्रिक वर्क होता है, प्लस्तर होता है, लेंटर के डलता है, उसको पानी लगाना चौकीदार के ज़िम्मे होता है। और इस तरीके के साथ जो मटेरियल आता है उसकी कवरिंग करना वो भी चौकीदार के ज़िम्मे होता है। इस तरीके के साथ 3 से 4 महीने के अंदर चौकीदार रखते हैं। 30,000 रुपये उसकी सैलरी है। तो इस तरीके के साथ 90,000 से लेके 1,20,000 रुपये आपके पास साइड चौकीदार के ऊपर खर्चा आएगा। सबसे इंपॉर्टेंट रोल होगा ग्रे स्ट्रक्चर, लेबर रेट, मजदूरी। सेंट्री बिजली के साथ आप करवाते हैं 4300 स्क्वायर फीट एरिया, 450 रुपये रेट चल रहा है। तो इसको मल्टीप्लाई करते हैं तो 19,35,000 रुपये आपके पास सेंट्री बिजली का और प्लम्बिंग के अंदर जो जितना भी घर के अंदर मिस्त्री मजदूर का काम होगा, शटरिंग वाले का, कंक्रीट वाले का, उसके ऊपर खर्चा आएगा। इस तरीके के साथ एक नंबर लेके सभी को जमा करते हैं खर्चे को, तो आपके पास 94,79,000 आपके पास होगा। तो आप अपने घर की 4300 स्क्वायर फीट एरिया की जो एक नाल घर की कवर्ड एरिया है उसकी आप कंस्ट्रक्शन कर सकते हैं। इसको हम 4300 पर तकसीम करते हैं तो 2200 स्क्वायर फीट आपके पास कंस्ट्रक्शन कास्ट आ रही है। यही जो 2200 है मार्केट के अंदर 3,000 से लेके 3200 रुपया चल रही है। अगर आप समझे कि आपके 1,000 रुपया भी इसके अंदर डिफरेंट आता है तो समझे आप 40 से 45 लाख रुपया सेव कर लिए है। और मार्केट के अंदर जो मुख्तलिफ किस्म बिल्डर, इंजीनियर, कॉन्ट्रैक्टर हजरात हो गया, यही आपका 4300 कवर्ड एरिया आपका 1,30,000 से लेके 1,40,000 तक बना के देंगे। इस तरीके के साथ अगर आपके पास टाइम नहीं है और आप किसी थर्ड पार्टी से बनाते हैं, आपको बता दिया पार्ट 1, अगर आप खुद करते हैं तो 94 से 95 लाख रुपया लगेगा। अगर आप किसी थर्ड पर्सन से 10% से लेके 15% तक डिपेंड होता है परसेंटेज के ऊपर, तो उसके ऊपर मैंने 10% की एवरेज लगाई है इंजीनियर परसेंटेज, तो उसके ऊपर 9,50,000 रुपया आपका परसेंटेज के ऊपर थर्ड पार्टी किसी इंजीनियर, किसी कॉन्ट्रैक्टर, किसी बिल्डर को आप देंगे तो उसके ऊपर आपका 1,04,26,900 रुपया आपके पास मौजूद होना चाहिए। अगर खुद करते हैं तो 94 लाख, अगर बिल्डर के थ्रू करते हैं 10% के ऊपर तो 1,04,26,000 के 26,900 रुपये के अंदर आप अपने घर का A+ मटेरियल के अंदर ग्रे स्ट्रक्चर बना सकते हैं। और यही मार्केट के अंदर इसको तकसीम करते हैं तो यही मार्केट के अंदर बिल्डर के थ्रू करते हैं परसेंटेज के ऊपर, तो ये समझिए 2,400 रुपये पड़ेगा। अगर आप खुद करते हैं तो ये 2,000 से लेके 2,200 रुपये पड़ेगा। इस तरीके के साथ मार्केट के अंदर मुख्तलिफ किस्म के जो बिल्डर हजरात काम करते हैं, समझे जो कोई भी बिल्डर जो होता है, कॉन्ट्रैक्टर होता है, वो एक अपने ऑफिस में होता है, घर की जो कंस्ट्रक्शन होता है किसी थर्ड पर्सन को लेबर रेट के ऊपर देता है और घर की जो लुक आफ्टर वो समझे महीने के अंदर या 1 से 2 बार आना होता है। अगर आप खुद मटेरियल बाय करते हैं और एक लेबर रेट के ऊपर कॉन्ट्रैक्टर ढूंढ लेते हैं, अच्छा आपको मिल जाता है, तो समझिए कि आप डेली वेजेस के ऊपर डेली आप विज़िट भी करते हैं और मटेरियल को भी आपको पता होगा कि ये मेरे घर के ऊपर मटेरियल लग रहा है, क्वालिटी भी आपको इंश्योर होगी और क्वांटिटी का भी आपको पता चल गया। जो हज़रात क्वांटिटी के इसका स्क्रीनशॉट लेके आपको क्वांटिटी का पता चल गया है, इससे अगर आप खुद पैसे बचाना चाहते हैं तो पूरी ज़िंदगी के लिए आप प्लॉट बाय पैसे जमा करते हैं प्लॉट लेने के लिए, फिर घर की कंस्ट्रक्शन के लिए। अगर आप 3 से 4 महीने निकाल लेते हैं तो आप समझें कि 40 से 50 लाख रुपया इजीली सेव कर सकते हैं। और यही जो 30 से 40 लाख रुपया आप घर की जो सेविंग करेंगे, आप अपने घर की 10 से 20 लाख और डाल के अपने घर की फिनिशिंग के ऊपर लगा के इजीली आप वहाँ पे शिफ्ट हो सकते हैं। इस तरह की वीडियो आपको यूट्यूब के ऊपर कोई और यूट्यूबर नहीं देगा। मैं आपको बेसिक कॉन्सेप्ट जो मेरा पेशा है वो एज इंजीनियर है और मेरी क्वालिफिकेशन MS इंजीनियरिंग एंड कंस्ट्रक्शन मैनेजमेंट है, जिसे हम 18 ईयर क्लास क्वालिफिकेशन कहते हैं। अब समझे कि पोस्ट ग्रेजुएशन, इसके मुताबिक जो मेरी फील्ड के अंदर समझे कि मैंने 18 साल मेरा एक्सपीरियंस हो गया है और इस एक्सपीरियंस की बदौलत आपको कंस्ट्रक्शन कास्ट की जो अवेयरनेस है वो मैं देता हूँ कि आप अपनी घर की कंस्ट्रक्शन खुद करवाएं, पैसा खुद बचत करें। और जो थर्ड पर्सन को आप देते हैं तो उससे आपकी घर की क्वालिटी भी वो नहीं रहती और घर की जैसे समझें कि आपकी बचत होने से यानी कि आपकी जो सेविंग है वो थर्ड पर्सन के पास चली जाती है। अगर आप 3 से 4 महीने घर की कंस्ट्रक्शन के लिए निकालते हैं और समझें कि आप 94 से 95 लाख रुपया सेव कर सकते हैं में बना सकते हैं और 40 से 50 लाख रुपया सेव कर सकते हैं। अगर आप किसी बिल्डर के थ्रू जाते हैं वो आपसे इसी घर का तकरीबन 3,000 से लेकर 3,200 रुपया चार्ज करेंगे और यही आपका जो
एक कनाल का ग्रे स्ट्रक्चर है डबल स्टोरी का 4300 से लेकर 4500 कवर्ड एरिया तक, वो आपसे इसका 1,30,00,000 से 1,40,00,000 आपसे चार्ज करेंगे। आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो, इसका आप स्क्रीनशॉट लेके अपने अजीज़ो कारब से आप शेयर कर सकते हैं, और कितना मटेरियल लगेगा वो आपको क्वांटिटी का अंदाज़ा हो गया। तब भी घर की बचत कर सकते हैं जब आपको प्लानिंग और मैनेजमेंट और घर के आप बचत कर सकते हैं। इस तरीके के साथ अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें। नेक्स्ट वीडियो के अंदर नए टॉपिक के साथ मिलते हैं। अल्लाह हाफिज़।